बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि अक्सर बारिश के दौरान और सैलाब के दौरान बिजली की इन चीज़ों का बहुत एहतियात करें और अपने बच्चों का भी ख्याल रखें, क्योंकि ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है और इससे अल्लाह ना करे कि जान भी जा सकती है और कई लोगों की इस तरह जान जा भी चुकी है। तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं ताकि आप इन चीज़ों का ख्याल रखें। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर भी सैलाब आया हुआ है, हर तरफ पानी है। यहाँ पर सियान में भी कोई जगह है वो खुश्क है और कुछ जगह जो है वो गीली पड़ी है, क्योंकि आसपास पानी हो तो फिर ऊंची जगह भी उस पर भी नमी आ जाती है और गीली हो जाती है। और बारिश के दौरान भी ऊंची जगह जो भी होती है वो सभी गीली हो जाती हैं, क्योंकि नीचे पानी होता है, सैलाब होता है और फिर ऊंची जगह पर भी बारिश हो तो वो भी गीली हो जाती है। तो अक्सर मैंने कई जगह पर देखा है कि इन बातों का ख्याल नहीं किया जाता कि पंखे वगैरह के शू को इस तरह नीचे रख दिया जाता है या नीचे पड़े होते हैं उनको ऊपर नहीं रखा जाता, तो वो भी इसी ज़मीन वाली नमी के साथ उनके ऊपर भी नमी आ जाती है। जब नमी आ जाती है तो जब आप इसके 220 वोल्ट पावर प्लग में इसका शू लगाते हैं तो फिर ये उसके अंदर भी बाहर पिनों के साथ करंट आ जाता है, बिजली आ जाती है। तो इससे आपको झटका लगता है और कभी कभी ऐसा होता है कि शू बहुत गीला होता है तो फिर ज़्यादा करंट लग सकता है और इससे आपकी जान भी जा सकती है। तो प्लीज़ इन बातों का ख्याल रखें, अपने बच्चों का भी ख्याल रखें। ये जहाँ जैसे तार नीचे पड़ी हुई है तो इसको इन तारों को इन बारिश के दौरान सैलाब के दौरान कोशिश करें कि ऊपर रखें ताकि ये खुश्क जगह पर हों। पंखे वगैरह को भी खुश्क जगह पर रखें, तारों को भी खुश्क जगह पर रखें और इसके शू को भी नीचे इस तरह ना रखें, ऊपर रखें। जैसा कि ये शू के ऊपर भी इसी नमी की वजह से इनकी पिनों के ऊपर कार्बन सी लगी हुई है। तो इन बातों का एहतियात करें इसलिए ताकि आपकी जान को कोई ख़तरा ना हो। उम्मीद है आपको मेरी बातों की समझ आई होगी और इस वीडियो को लाज़मी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि इसे लोग और भी देखें, और जितने ज़्यादा लोग देखेंगे तो वो इतने ज़्यादा लोग एहतियात करेंगे तो वो इस ख़तरे से बच सकेंगे, क्योंकि इन कामों में एहतियात बहुत ज़रूरी है।